नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, नेमत का इजहार करना शुक्र है और नेमत को बयान ना करना ये नाशुक्री है। आज आप देख लें, गरीब तो बताता है मैं गरीब हूं, कभी अमीर ने भी बताया मेरे पास कितने पैसे हैं। हालात खराब होने पर तो लोग इजहार करते हैं, सही होने पर भी करते हैं। हमारी तबीयत का तकाजा ही नहीं है, बयान नेमत है ही नहीं, बल्कि कुरान मजीद ने यह शिकवा किया है जब इंसान